ये 2 किताबें पढ़ने के बाद तुम ह्यूमन नेचर और माइंड मैनिपुलेशन में मास्टर बन जाओगे। नंबर 1, द लॉज ऑफ ह्यूमन नेचर। ये किताब तुम्हें लोगों के नेचर को गहराई से समझना सिखाएगी। नंबर 2, हाउ टू विन फ्रेंड्स एंड इन्फ्लुएंस पीपल। ये तुम्हें सिखाएगी कि लोगों के दिमाग में अपनी जगह कैसे बनाई जाए और उन्हें बिना जबरदस्ती इन्फ्लुएंस कैसे किया जाए। ये 2 किताबें जरूर पढ़ना।